साथियों, ये मैं हूँ अशोक बांके एडवोकेट। आज मैं जबलपुर से निकला था हरदा के लिए। मुझे एक रास्ते में बड़ा अच्छा रेस्टोरेंट मिला। ये एमपी टूरिज़्म का है, सगुन रेस्टोरेंट, और पूरी हरी वादियों के बीच में, पहाड़ियों के बीच में है। रुकने के लिए बड़ी अच्छी व्यवस्था है, खाने की व्यवस्था अच्छी है और नेचर का एंजॉय कर सकते हो। अब मैं इसका व्यू आपको बताना चाह रहा हूँ, देखिए।